हेलो एवरीवन आशा करुच्ची समस्त बहुत ही भलरे थे। देखो आगु को आसवाक जाऊँगी इंडियन रेलवे तरफ एनटीपीसी 2025 वैकेंसी आसवाई जाऊँगी जहाँकि ट्रेन गुड्स ट्रेन मैनेजर केते वैकेंसी आसवाई जाऊँगी स्टेशन मास्टर केते वैकेंसी आसवाई जाऊँगी यही एनटीपीसी ग्रेजुएट और अंडर ग्रेजुएटर वैकेंसी टेबल आम डिटेल देखा तेणु वीडियोटी को संपूर्ण देखिए। देखो ये हूँ गोटे ऑफिशियल लेटर जहाँकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे रिक्रुटमेंट बोर्ड तरफ प्रकाशित होती। लेटर नंबर हूँ 23/9/2025 प्रकाशित होती जहाँकि लेटरटी क्या पाखु जाइए देखूँ द ऑल जनरल मैनेजर ऑल जोन रेलवे एंड पीयू को जाइए सेपरी सब्जेक्ट मेंशन रोचे एप्रूव्ड वैकेंसी ऑफ एनटीपीसी फॉर नोटिफिकेशन इन 2025 जो थे एनटीपीसी ग्रेजुएट पदवी आसवाई जाऊँगी 5817 वैकेंसी सेपरी एनटीपीसी जहाँकि अंडर ग्रेजुएट वैकेंसी आसवाई जाऊँगी 3058 पदवी आसवाई जाऊँगी। देखो जो एनटीपीसी ग्रेजुएट पदवी रे जहाँकि स्टेशन मास्टर पदवी खाली रही 615 गुड्स ट्रेन मैनेजर 3423 सेपरी ट्रैफिक असिस्टेंट मेट्रो रेलवे 59 पदवी आसवाई जाऊँगी चीफ कमर्शियल कम टिकट सुपरवाइजर 161 पदवी सेपरी असिस्टेंट कम टाइपिस्ट पदवी 921 सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट 638 यहीपरी एनटीपीसी ग्रेजुएट पदवी 5817 पदवी आसवाई जाऊँगी सेपरी एनटीपीसी अंडर ग्रेजुएट पदवी 3058 वैकेंसी आसवाई जाऊँगी जो थे ट्रेन क्लर्क रोची 77 पदवी कमर्शियल कम टिकट क्लर्क पदवी 2424 पदवी सेपरी एकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट 394 जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट 163 यहीपरी एनटीपीसी अंडर ग्रेजुएट पदवी 3058 वैकेंसी आसवाई जाऊँगी जहाँकि एनटीपीसी ग्रेजुएट और अंडर ग्रेजुएट पदवी मिसेकी 8000 प्लस वैकेंसी आसवाई जाऊँगी। जो मैंने यही पीडीएफटा निजे पढ़ाई चाहूँगी आम वीडियो डिस्क्रिप्शन रे डायरेक्ट टेलीग्राम लिंक अच्छी से टेलीग्राम लिंक जहाँकि एमबी जॉब अपडेट रे जॉइन हो जातु मुझे आपण मानक यही पीडीएफटा सेंड करदेवी नचेत आमर वीडियो डिस्क्रिप्शन रे डायरेक्ट व्हाट्सएप चैनल अच्छी से जॉइन हो जातु जहाँफल मु डेली जॉब अपडेट जहाँकि मुझे व्हाट्सएप चैनल रे दूसरी आपण मैंने डिटेल नोटिफिकेशन टी पाई परिवे। जदि आम वीडियो पसंद आसता है ताहले लाइक शेयर सब्सक्राइब करा जमारू भूलिबेनी। धन्यवाद।